Students, whatever homework is given to you, you have to submit it on the very next day between 8 a.m. to 1 p.m. to the given WhatsApp number, and it is compulsory to submit your homework as your attendance will be marked on the basis of your submission. Students, before start my chapter number 5, Panchayati Raj, I will give you some new words. Number 1, conducted, sanchalit karna, to plan. Conflicts, virodh karna, ladai karna. Quarrel, impartial, nispaksh, unfavor. Essential, jaruri, important. Concern, chinta, worry. Governance, shasan karna, to rule. Amenities, aram, comforts. Constructed, nirman karna, to build. Disputes, vivad, argue. Arbitrates, panchayat karna, to judge. Dear students, all of you know that when the teacher is not in the class, monitor look after the class. In the same manner, father take care of the needs of family members. Okay, so now in this way, government look after, take care of the people of the country. Now, the government which is at the local level is known as Panchayati Raj. Okay, so now let's understand the meaning of and the Panchayati system in detail in this lesson. What is a Panchayat? The government at the local level in the village is called the Panchayat. A Panchayat traditional means an assembly or a group of 5. In India, since the ancient time, people in the villages have conducted election to select leaders. Usually, the village elders resolve their conflicts in a peaceful manner. As the villages expanded in size and population, this process evolved into a system of selecting 5 elders as heads to solve conflicts in an impartial manner. India has both rural and urban area and a large number of towns and cities. Their needs and requirements are very different from each other. In urban area, proper road, transport facility, electricity and water supply for every area is essential. In rural area, there are a different set of problems and concerns. Local government play a very important role in the rural area. People living in an area best understand the issue and problems of their area if they are included in the governance of that place, then their problems can be addressed in a better manner. Now, students, we will understand
What is a panchayat? बच्चों, गांव की स्थानीय स्तर की सरकार को हम पंचायत कहते हैं। अब स्थानीय स्तर से आप क्या समझते हैं? यानी कि पंचायत में उसी स्थान के लोगों की लोगों के लिए और लोगों के द्वारा बनाई सरकार, जिसे हम लोकल सेल्फ गवर्नमेंट भी कहते हैं। पहले के समय में गांव के बड़े पांच लोग भी गांव के विवाद, लड़ाई आदि चीजें इम्पार्शियल यानी के निष्पक्ष किसी की भी फेवर किए बिना निपटा देते थे। धीरे धीरे जब गांव बड़े होते गए, उनकी जनसंख्या यानी पॉपुलेशन बढ़ती गई, तो गांव में चुनाव के द्वारा पंचायत बनने लगी, यानी धीरे धीरे पंचायत होने का चुनाव होने लगा। और ये एक सिस्टम यानी के मेथड तरीका बन गया। तो इसी तरीके को हम पंचायती राज कहते हैं। ये पंचायती राज लोगों की तकलीफें, विवाद निष्पक्ष रूप से सुलझाने लगी। अब हम पंचायती राज का अर्थ समझेंगे। पंच यानी पांच का समूह, आयती यानी एन असेंबली और ए ग्रुप, राज यानी रूल, रूल ऑफ एन असेंबली ऑफ फाइव। धीरे धीरे यही गांव लोगों के शासन में शामिल किए जाना जाने लगे, उनकी समस्या और अच्छे से बेहतर तरीके से पता लगाया जाने लगा। भारत में गांव और शहर दोनों देखने को मिलते हैं और गांवों और शहरों की अपनी अपनी जरूरतें हैं। शहरों में हमें अच्छी सड़कें, बिजली और पानी की सुविधाएं चाहिए, तो गांव में हमें कुएं, ट्यूबवेल, कैनाल आदि बनाने की जरूरत होती है। तो इस तरह से गांव में पंचायती राज आने से लोग हैं, शासन किस तरह से किया जाता है उनका भी उन्हें पता लगने लगा। नीड फॉर पंचायत, ऑल्दो ए सिमिलर लिस्ट ऑफ फैसिलिटीज आर रिक्वायर्ड फॉर द फंक्शनिंग ऑफ बोथ अर्बन एंड रूरल एरिया विथ रिस्पेक्ट टू बेसिक एमिनिटीज देयर आर सिग्निफिकेंट डिफरेंस इन देयर नीड्स। द विलेजेस आर प्राइमरी एग्रीकल्चर बेस्ड, हिंस वेल, ट्यूब वेल्स एंड कैनाल नीड्स टू बी कंस्ट्रक्टेड टू इरीगेट द फील्ड्स। एज ए मेजोरिटी ऑफ ए पॉपुलेशन प्रैक्टिस फार्मिंग, लैंड रिलेटेड डिस्प्यूट्स एंड डिस्प्यूट्स ओवर कैटल आर कॉमन इन द विलेजेस। To solve these disputes fairly, an assembly of local people needs to be set up to arbitrate over the matter or disputes. Students, in this paragraph, we will understand that needs of town and villages, or we can say needs of cities and villages, are almost same. But even though villages are based on agriculture product, so here we need tube wells, canals,
construction, etc. And some disputes may also be related with land disputes or dispute related to the cattle, or we can say animals. So, in this way, the Panchayat Raj work specially on the village's problem. Okay, and if the people will take part in the Panchayat, then they can solve their problems fairly, properly. Okay, बच्चों, जैसे कि हम जानते हैं, देखा है हमने कि शहरों में और गांवों में ज़रूरतें तो एक जैसी ही होती है, मगर फिर भी कुछ कुछ उनकी ज़रूरतें अलग भी हैं। जैसे गांव में खेती ज़्यादा होती है तो गांव की ज़रूरत है खेतों में पानी पहुंचाना, उनके लिए कुएं बनवाना, उनके लिए कैनाल बनवाना आदि। और जो गांव में खेती की ज़मीन होती है उससे रिलेटेड भी उनके कोई प्रॉब्लम्स होती हैं, उनके झगड़े होते हैं, तो इस तरह की उनकी कुछ प्रॉब्लम्स गांव की अलग होती है। तो गांव के पंचायत में अगर गांव के लोगों को ही सम्मिलित किया जाए, यानी कि उनमें भाग लेने के लिए उन्हें मौका दिया जाए, तो वे उनकी अपनी तकलीफ़ों को अच्छे से समझकर अच्छे से उस तकलीफ़ों का निराकरण यानी कि सॉल्यूशन ला सकते हैं। पंचायती राज सिस्टम। लेट अस नाउ अंडरस्टैंड द 3 लेवल्स ऑफ द पंचायती राज सिस्टम। एज वी ऑलरेडी नो द विलेज इज द स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन and it is divided into wards. Each ward elected its representative for the panchayat. These representatives are known as the ward member or panch, administered by the gram panchayat. Many villages together make a group called a block. A block is administrated by a body called the block samiti, which is headed by an officer called the block development officer or BDO. Many blocks together form a district. The district is administrated by the Jilla Parishad. The district collector is the highest officer in the district administration. Now, structure of Panchayati Raj. The village panchayat consists of two bodies, the Gram Sabha and the Gram Panchayat. If a village is small, then two or more villages are taken care of by one Gram Panchayat. Sometimes a Nyay Panchayat or local court may be formed for a group of villages. The people have the power of vote in their hands, and this feature of democracy keep the government at all level alert and encourage them to do their best. Students, हमने ये देखा कि what is panchayat and why panchayat is needed, यानी कि panchayat क्या है और panchayat की क्यों जरूरत पड़ती है। अब हम देखेंगे कि पंचायती राज की सिस्टम क्या है, उसका पंचायती राज चलाने का तरीका मेथड क्या है। ओके, तो हम बता दें कि सबसे पहले पंचायती राज में 3 लेवल होते हैं, इसको हम 3 लेवल गवर्नमेंट कहते हैं। तो सबसे पहला लेवल है विलेज लेवल,
सेकंड है ब्लॉक लेवल और तीसरा है डिस्ट्रिक्ट लेवल। तो हम इन तीनों लेवल को अच्छी तरह से पढ़ेंगे, समझेंगे, एक एक करके मैं बताऊंगी आपको। तो सबसे पहला लेवल है विलेज लेवल। अब विलेज में क्या होता है, जितना होता है विलेज उसको हम अलग अलग वार्ड में यानी कि अलग अलग एरिया में बांट देते हैं। फिर उस वार्ड में से, हर एक वार्ड में से, हर एक एरिया में से एक एक रिप्रेजेंटेटिव को चुना जाता है, यानी कि एक एक सदस्य को चुना जाता है। और ये चुने हुए जो सदस्य होते हैं उनको ही हम वार्ड मेंबर कहते हैं या पंच कहते हैं। आगे समझ में कि वार्ड में से एक एक रिप्रेजेंटेटिव एक एक सदस्य को चुनते हैं और इस तरह से पंच बनता है। और फिर उसी पंच में से एक सरपंच को चुनते हैं जिसको हम मुखिया या प्रेसिडेंट भी कहते हैं। तो इस तरह से मुखिया, प्रेसिडेंट और पंच की मदद से ग्राम पंचायत चलती है जिसको हम कहते हैं विलेज लेवल। तो ये था हमारा पहला लेवल, आपको समझ में आ गया होगा। अब हम दूसरे लेवल की बात करेंगे। तो दूसरा लेवल है ब्लॉक लेवल। अब ब्लॉक लेवल कैसे बनता है, जब दो चार गांव मिल जाते हैं तो एक वो ब्लॉक बन जाता है, ठीक है। तो वो ब्लॉक बनने के बाद उसको ब्लॉक समिति या पंचायत समिति है वो चलाती है। और उस समिति में एक ऑफिसर भी होता है जिसको हम लोग कहते हैं BDO, यानी कि ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर। तो ये दो चार गांव के बीच में ये होता है सेकंड नंबर का लेवल, ब्लॉक लेवल। जब तीसरा लेवल जो है उसको हम लोग कहते हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल। तो डिस्ट्रिक्ट लेवल कैसे बनता है, तो जैसे दो चार गांव बन के ब्लॉक लेवल हुआ, वैसे मैनी ब्लॉक, दो चार पांच ब्लॉक जब मिल जाते हैं तो वो बन जाता है डिस्ट्रिक्ट लेवल। डिस्ट्रिक्ट लेवल में दो चार पांच ब्लॉक होते हैं, ओके। और फिर उनको जो चलाने वाली होती है एक ग्रुप, उसको कहते हैं जिला परिषद। तो जिला परिषद होती है वो ब्लॉक को चलाती है, मैनी ब्लॉक जो होते हैं उसको जिला परिषद चलाती है। और यही जिला परिषद के ऊपर जो सबसे हाईएस्ट ऑफिसर होता है उसको कहते हैं हम लोग डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर। तो इस तरह से यहाँ पे पंचायती राज सिस्टम को हम थ्री लेवल सिस्टम भी कहते हैं, जिसमें विलेज लेवल में मुखिया बड़ा होता है, ब्लॉक लेवल में जो होता है BDO बड़ा होता है, और डिस्ट्रिक्ट लेवल में जो है डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर बड़ा होता है। तो मुझे आशा है कि आपको ये तीनों अलग अलग लेवल अच्छे से समझ में आए होंगे। आपको याद रखना है विलेज लेवल, ब्लॉक लेवल और डिस्ट्रिक्ट लेवल। ओके, अब स्टूडेंट्स हम स्ट्रक्चर ऑफ पंचायती राज को देखेंगे, जिसमें विलेज पंचायत है उसके बारे में ही हम देखेंगे, जो पहला लेवल है, ठीक है। तो स्ट्रक्चर यानी क्या, स्ट्रक्चर यानी कि वो किन किन चीज़ों से बना है, उसकी किस तरह से बनावट है। तो उसमें मुख्य रूप से दो बॉडीज होती है, विलेज पंचायत में दो मुख्य रूप से बॉडी होती है, उनके नाम अच्छे से आपको याद रखने हैं, ग्राम सभा एंड ग्राम पंचायत, ठीक है। तो ये मुख्य रूप से दो बॉडी होती है। अब ग्राम सभा और ग्राम पंचायत को हम अलग से पढ़ेंगे कि वो कैसे बनाई जाती है और उनके क्या क्या काम होते हैं, ग्राम सभा के और ग्राम पंचायत के भी मुख्य क्या क्या काम होते हैं, ठीक है। तीसरी बॉडी हम कह सकते हैं वो हर
पंचायत में नहीं होती है, दो चार जो पंचायत होती है उसके बीच में ये होती है न्याय पंचायत। तो दो चार पंचायत होती है उसके बीच में ये न्याय पंचायत भी होती है जो गांव के छोटे मोटे झगड़े निपटाती है। वहाँ पे कोई वकील नहीं होता है, कोई जज नहीं होता है, वहाँ पे किसी को जो है हम कह सकते हैं कि सजा नहीं सुनाई जाती है, उनको जेल में नहीं डाला जा सकता है, खाली उनको जो है थोड़ा बहुत हम फाइन कर सकते हैं और उनको हम सुनवाई कर सकते हैं, उनकी झगड़े की सुनवाई कर सकते हैं। तो ये काम होता है न्याय पंचायत का। इस तरह से यहाँ पे हम तीन बॉडी देखते हैं।